वैसे तुम हो बड़े कमाल के जैक, तुम्हारी हड्डियां भी बहुत मजबूत हैं। पहली बार जब मैंने देखा तो मुझे लगा कि मैंने तुम्हारा पैर काट दिया था। ये दोस्ती वाली फाइट है? मुझे ऐसा नहीं लगता। मेरा वो उसे काट रहा है। थोड़ा अजीब लग रहा है भाई। जिस जैक को मैं जानता था वो अब तक हड्डियां भी चबा डालता, पर तुम तो कुछ नहीं कर पाए। तुम्हारा ये काटना, चलो माना दांतों की पकड़ अच्छी है तुम्हारी, पर ये मार्शल आर्ट नहीं है। वो क्या है? दांत है। बाइटिंग पॉकमैन साइबो, जैक हैमर के साथ मुकाबला था। तुम्हें क्या लगा मैं कोई आम जैकेट पहन के आऊंगा? ये है आरामेड फाइबर, विमानों को मजबूती